अगर ठी के साथ आई ए, आई ओ या आई ई आ जाए तो वो ठ की साउंड नहीं देगा बल्कि श की साउंड देगा। अगर ठी के साथ यू आर ई इकट्ठा आ जाए तो वो छ की साउंड देगा, छ। नेचर, नेचर। मज़ीद याद रखिएगा, अगर ठी के साथ सी एच आ जाए, ऐसी सूरत हाल में जब ठी के साथ सी एच आ जाए तो वो च की साउंड देगा, जैसे वॉच, वॉच। कैच। अब ऐसी सूरत हाल में ठी की साउंड साइलेंट रहेगी और वो छ की साउंड देगा।